अरे बच्चों ये देखो कितने सारे खिलौने हैं यहाँ पे। वाह, आज तो मज़ा ही आ गया। अरे बच्चों, हम इन सभी खिलौनों को एक एक करके यहाँ से गिराएंगे। ये देखो, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा यहाँ से गिराने में। और देखते हैं कौन सा खिलौना सबसे आगे जाता है। अरे बच्चों, जो भी खिलौना सबसे आगे जाएगा, ठीक है, वो जीत जाएगा। चलो सबसे पहले हम लेते हैं इस प्यारे मोर को। चलो प्यारे बच्चों, जल्दी से इसको चला कर देखते हैं। आ जाओ। ये देखो, इसको यहाँ पर छोड़ते हैं, ठीक है, और देखते हैं ये कितनी दूर जाता है। चलो इसको छोड़ दो। ओ नो, ये तो यहीं पर गिर गया। ये तो फेल हो गया। ये देखो बच्चों, ये है प्यारा ट्रक। अब इस ट्रक को देखते हैं कितनी दूर जाता है। चलो इसको भी छोड़ दो, देखते हैं ये कितनी दूर जाता है। ओह नो, ये देखो, ये तो यहीं पे गिर गया बच्चों। ये देखो बच्चों, अब की बार हम इस ट्रेन को गिराने वाले हैं और इसको गिराने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। चलो चलो बच्चों, इसको यहाँ पे रखते हैं। ये देखो, अब इसको देखते हैं कितनी दूर जाता है। छोड़ दो। वाह, ये देखो, ये तो काफ़ी दूर चला गया। बहुत बढ़िया। अब किसको लेके चलें, जल्दी से बताओ। ओहो, ये देखो, ये है प्यारा गाड़ी। चलो इस जीप को लेकर चलते हैं, देखते हैं कितनी दूर जाता है। चलो ये गाड़ी हमने यहाँ पे लगा दिया है। अब देखते हैं कितनी दूर जाता है। इसको भी छोड़ दो। ओह नो, ये तो सबसे ज़्यादा दूर गया है। देखो बच्चों, कितनी दूर चला गया ये। अरे बच्चों, अब देखते हैं कौन सा खिलौना कितनी दूर जाएगा। अभी देखते हैं। ये देखो, ये है प्यारा ट्रक, मिनी ट्रक। अब इसको देखते हैं ये कितनी दूर जाएगा। चलो लेके आओ। ये देखो बच्चों, हमने इसको यहाँ पे लगा दिया है। अब देखते हैं कितनी दूर जाता है। छोड़ दो इसको। ओह नो, ये तो यहीं पे गिर गया। ओ, ये तो हार गया बच्चों। ये देखो, हमारी ट्रेन वहाँ पे है और देखो ये जीप सबसे आगे है। ये देखो बच्चों, ये है प्यारा जेसीबी। चलो हम जेसीबी को लेकर चलते हैं, देखते हैं कितनी दूर जाता है। ये देखो बच्चों, हमने जेसीबी को यहाँ पे लगा दिया है और देखते हैं अब ये कितनी दूर जाएगा। चलो, अरे ये तो ऐसे करके डालना पड़ेगा। चलो इसको छोड़ दो। ओ नो, ये भी यहीं पे रह गया। ये तो हटाना पड़ेगा बच्चों, इसको साइड में रख देते हैं। अरे बच्चों, अब की बार हम इस प्यारी कार को लेकर चलते हैं, देखते हैं ये वाली कार कितनी दूर जाती है। चलो इस कार को लेके आओ। चलो इस कार को छोड़ दो और देखते हैं कितनी दूर जाती है। छोड़ दो इस कार को। ओह नो, ये तो बच्चों यहीं पे रह गई है। अब किसको लेकर चलें, जल्दी से बताओ। ये देखो, ये है प्यारा पैरट। अरे बच्चों, अब की बार हम पैरट को लेकर चलते हैं। चलो आ जाओ और देखते हैं ये इनको हरा पाता है या फिर नहीं हरा पाता। चलो इसको यहाँ पे रखते हैं और इसको छोड़ दो। ओह नो, ये तो इनसे आगे निकल गया। ये तो बहुत बढ़िया है। अरे बच्चों, ये देखो, ये तो फिर से हमें पैरट मिल गया है। चलो इसको देखते हैं कहाँ तक जाता है। आ जाओ। अरे इस प्यारे पैरट को छोड़ दो, देखते हैं ये कहाँ तक जाता है। ओह नो, ये देखो, ये तो यहाँ पे गिर गया है। ये तो पीछे रह गया बच्चों। अब की बार देखते हैं। ओहो, ये देखो, ये है प्यारा जेसीबी। चलो बच्चों, जेसीबी को लेकर चलते हैं और देखते हैं ये आगे निकल पाता है या फिर नहीं निकल पाता है। इसको यहाँ पे रख दो। छोड़ दो। ओह नो, ये तो यहीं पे रह गया। चलो अब किसको लेके चलें, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। ये क्या है। ओहो, ये तो प्यारा ट्रक है। चलो ट्रक को चला कर देखते हैं। ये देखते हैं कहाँ तक जाता है। इसको यहाँ पे लगा दो और इसको छोड़ देते हैं। छोड़ दो। ओह नो, ये तो इससे टकरा गया बच्चों। चलो इन सबको साइड में करते हैं। इसको भी इधर लेके आओ, इसको भी इधर लेके आओ और इसको भी लेके आओ। चलो ये देखो बच्चों, ये है प्यारा मिनी ट्रक। चलो ट्रक को छोड़कर देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। इसको यहाँ पे रखते हैं और इसको छोड़ दो। ये तो पलटी खा गया। चलो बच्चों, किसको लेके चलें। ये देखो, ये है प्यारा 4x4 ट्रैक्टर। अब इस ट्रैक्टर को चलाकर देखते हैं। ये है इसका ट्लॉरी। इसको यहाँ से छोड़ दो।
ओह नो, ये तो इस ट्रक से टकरा गया बच्चों।